प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे 20 क्रॉलिंग एनिमल्स। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और हाँ बच्चों, वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है मिलीपीड। इसे हिंदी में हजार पाँव कहते हैं। खतरा महसूस होने पर ये अपने शरीर को गोल कर लेता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है गेको। इसे हिंदी में घरेलू छिपकली कहते हैं। यह दीवारों पर आसानी से चढ़ सकती है। प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है कैमेलियन। इसे हिंदी में गिरगिट कहते हैं। बच्चों, यह अपनी चिपचिपी जीभ से कीड़े पकड़कर खाता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है कोमोडो ड्रैगन। इसे हिंदी में कोमोडो ड्रैगन कहते हैं। यह दुनिया का सबसे बड़ा छिपकली है। प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है इगुआना। इसे हिंदी में इगुआना कहते हैं। बच्चों, यह एक शाकाहारी छिपकली है जो पेड़ पर रहना पसंद करती है। प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है सैलेमेंडर। इसे हिंदी में सैलेमेंडर कहते हैं। इसकी त्वचा नम होती है और यह त्वचा से सांस लेती है। प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है सेंटीपीड। इसे हिंदी में कनखजूरा कहते हैं। बच्चों, यह तेजी से चलने वाला और मांसाहारी जीव होता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है स्नेल। इसे हिंदी में घोंघा कहते हैं। यह धीमी गति से चलता है और इसके शरीर पर कठोर खोल होता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है एलिगेटर। इसे हिंदी में घड़ियाल कहते हैं। बच्चों, इसके मजबूत जबड़े और नुकीले दांत होते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है स्कॉर्पियन। इसे हिंदी में बिच्छू कहते हैं। बच्चों, बिच्छू एक विषैला जीव है जिसके पूंछ में डंक होता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है स्लग। इसे हिंदी में नंगा घोंघा कहते हैं। बच्चों, यह बिना खोल वाला घोंघा होता है जो धीमी चलता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है स्पाइडर। इसे हिंदी में मकड़ी कहते हैं। यह जाल बनाकर शिकार पकड़ती है। प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है क्रैब। इसे हिंदी में केकड़ा कहते हैं। यह पानी और जमीन दोनों पर रह सकता है और धीरे धीरे चलता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है क्रोकोडाइल। इसे हिंदी में मगरमच्छ कहते हैं। बच्चों, यह पानी में छिपकर शिकार का इंतजार करता है और अचानक हमला करता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है लिजार्ड। इसे हिंदी में छिपकली कहते हैं। बच्चों, यह पेड़ों पर रहता है और अपना रंग बदल सकता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है अर्थवर्म। इसे हिंदी में केचुआ कहते हैं। बच्चों, यह मिट्टी को उपजाऊ बनाता है। इसे किसान का मित्र कहा जाता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है बीटल। इसे हिंदी में गुबरैला कहते हैं। इसके मजबूत पंख और कठोर शरीर होते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है स्नेक। इसे हिंदी में सांप कहते हैं। बच्चों, सांप बिना पैर के चलने वाला जीव होता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है लीच। इसे हिंदी में जोंक कहते हैं। बच्चों, यह पानी में रहता है और खून पीता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, यह है कैटरपिलर। इसे हिंदी में इल्ली कहते हैं। बच्चों, यह पत्तियां खाकर बड़ी होती है और बाद में तितली बन जाती है।